Good morning, dear friends. Today, once again, we'll start with light, reflection, and refraction. All of you, as you know, we have completed the total part for the reflection of light. In that, we have studied the plane mirror, also the concave mirror, convex mirror. Everything we have studied about the reflection of light. And last lectures, two lectures, we have started with refraction of light. In that, we have already studied how the convex lens can be studied. So I have explained to you in the last lecture how we can understand the convex lens. Now in this schedule, we will try to get the information about the concave lens. So shall we start? Okay. I will suggest you to be ready with a paper and a pen. Okay. So that whenever I am drawing something on the board, you will try the same with me, same time, so that you will have the idea how to do it. Okay, shall I start? Okay. So, first of all, let us start with concave lens. So, concave lens looks like this. Concave lens will look like this. So, here also we will consider two hypothetical spheres of which the lens is made up of. So these hypothetical sphere I may consider, I will show you in the figure. So it will look like this. Now we'll go for that, how to draw. So let us suppose I'll take this one. We'll try to cover it, whole part. Okay, yeah. Okay. So this is one sphere. Next we'll go for the next sphere of the same radius, of course. So here I'll start with. So, we have got the two hypothetical spheres, and suppose in between it is filled with the same glass material. Suppose in between it is filled with the same glass material, then it will become my concave lens. In the first lecture, I told that two spheres are overlapping each other, making the convex lens. Two spheres, they were overlapping and they were making the structure like this, convex lens. Now they will overlap, not they will not overlap. One will go this way, one will go this way. In between they will keep some place, that will be considered as the concave lens. So we'll go for discussing the concave lens. So this part I will consider as a concave lens. So this part will be center of curvature 1. This will be center of curvature 2, and then I will try to join that all. That will be my principal axis. So, I will consider this as principal axis. I will call it as PA. This will be my center of curvature C1, this will be my center of curvature C2, this will be of course O will be optical center. Isko kya bolenge beta? This will be my aperture. This will be my aperture. So ye part ban jayega beta, isme se ye part ban jayega first focus F1, तो ये पार्ट बन जाएगा यहाँ पे सेकंड फोकस F2, तो थोड़ा सा दिखने में थोड़ा सा इधर उधर लगेगा, लेकिन यू हैव टू टेक इट, नॉट टेक इट अदरवाइज इट इज द सेम, बोथ आर सेम. और इसको डॉट डॉट से रिप्रेजेंट करते हैं. डॉट डॉट से रिप्रेजेंट क्यों करने का, वो हाइपोथेटिकल है, इसलिए उसको डॉट से रिप्रेजेंट किया, तो आपको समझेगा ये रियल है
वो हाइपोथेटिकल है, तो इसको मैं थोड़ा डार्क कर लेता हूँ बेटा। तो ये बन गया अपना कॉनकेव लेंस, ये बन गया अपना कॉनकेव लेंस, समझ गया बेटा। सो वन टाइम ओनली डू द ग्रेट स्टडी सो दैट थ्रू आउट योर लाइफ यू विल बी कीपिंग इन माइंड व्हाट इज अबाउट द कॉनकेव लेंस। तो इसको भी मैं डॉट से रिप्रेजेंट करता हूँ, ये बन गया अपना कॉनकेव लेंस। अभी फटाफट आगे जाते हैं, विदाउट वेस्टिंग द टाइम विल गो फर्दर। ओके, तो यहां पे F1 F2 F2 इसका क्या मिलेगा, F1 F2 फोकाई, फोकस द प्लूरल इज फोकाई, F1 F2 विल बी फोकाई, C1 C2 सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये बन जाएगा इधर वाला R1, इसको बोलेंगे रेडियस ऑफ कर्वेचर ऑफ फर्स्ट स्फेरिकल सरफेस, ये बन जाएगा R2, इसको बोलेंगे फर्स्ट रिफ्रैक्टिंग सरफेस, और इसको बोलेंगे हम सेकंड सेकंड रिफ्रैक्टिंग सरफेस। तो इन दिस वे अवर कॉनकेव लेंस इज मेड अप। ओके, सो व्हाट आर द प्रॉपर्टीज वी कैन सी फ्रॉम दैट। सो आई सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन, इतना बढ़िया बनाया अभी तो थोड़ा अपने नोटबुक में इसको नोट डाउन करो, दैट विल बी माय सजेशन। वंस अगेन लेट मी बिफोर दैट लेट मी रिकॉल यू दिस, C1 C2 सेंटर ऑफ कर्वेचर, F1 F2 फोकस, ओके, R1 R2 रेडियस ऑफ कर्वेचर, R1 R2 रेडियस ऑफ कर्वेचर, वन इफ इट इज देयर देन इट विल बी रेडियस, प्लूरल रेडियस, सिंगल रेडियस, सिंगल फोकस, प्लूरल फोकाई, ओके, गेटिंग माय पॉइंट। तो आई विल सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन, देन विल गो फॉर द नेक्स्ट पॉइंट। तो चलो बेटा इसके बाद में क्या आएगा हम देखते हैं। तो लेंस के लिए आपको दो पॉइंट याद रखना पड़ेगा, यू हैव टू कीप इन माइंड टू पॉइंट्स, यू हैव टू कीप इन माइंड टू पॉइंट्स फॉर द लेंस। कौन सा होगा दिखाता हूं, इफ आई एम हैविंग अ लेंस व्हाट यू टू कीप इन माइंड दैट आई विल टेल। सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स गो फॉर कॉन्वेक्स लेंस, कॉन्वेक्स लेंस। तो कॉन्वेक्स लेंस में क्या आता है बेटा, पहला पॉइंट ऑल्सो कॉल्ड एज कॉन्वर्जिंग लेंस, पहला पॉइंट क्या हुआ ऑल्सो कॉल्ड एज कॉन्वर्जिंग लेंस, इसको हम कॉन्वर्जिंग लेंस भी बोल सकते हैं। सेकेंड पॉइंट, यहां पे जब हम उसका इमेज फॉर्मेशन देखते हैं तो इसका जो फोकल लेंथ है, फोकल लेंथ इज ऑलवेज पॉजिटिव, तो ये बन गया कॉन्वेक्स लेंस। तो सेकंड हम देखेंगे, सेकंड हम क्या देखेंगे, ऑफ कोर्स कॉनकेव लेंस। तो कॉनकेव लेंस में क्या सीखेंगे हम, पहला पॉइंट ऑल्सो कॉल्ड एज, यहां पे कॉन्वर्जिंग बोला इसको बोलेंगे डाइवर्जिंग, ऑल्सो कॉल्ड एज डाइवर्जिंग लेंस। ये क्यों बोलते हैं इसका भी आपको मैं एक्सप्लेन करूंगा अभी इसके बाद में, सो आई विल एक्सप्लेन दैट ऑल्सो टू यू। इसको बोलते हैं डाइवर्जिंग लेंस, इसका फोकल लेंथ होता है वो निगेटिव होता है, इसका फोकल लेंथ होता है, फोकल लेंथ इज
always negative. So why it is so? That we'll try to demonstrate. तो आपको क्या करने का है? आपको एक ऑब्जेक्ट लेने का है. एक ऑब्जेक्ट लेने का है एट अ लॉन्ग डिस्टेंस. सो वेन एवर द ऑब्जेक्ट इज केप्ट एट द लार्ज डिस्टेंस और लॉन्ग डिस्टेंस द ऑब्जेक्ट सो द रेज कमिंग फ्रॉम द ऑब्जेक्ट आर ऑलवेज पैरेलल. तो फॉर कॉन्वेक्स लेंस ये बाद में भी आ जाएगा इमेज फॉर्मेशन में, लेकिन अभी उसको कॉन्वर्जिंग और डाइवर्जिंग क्यों बताते हैं ये बताने के लिए आपको मैं ये दिखा रहा हूँ. तो एक प्रिंसिपल एक्सिस तैयार कर दिया, यहाँ पे भी एक प्रिंसिपल एक्सिस तैयार करता हूँ बेटा. हो गया बेटा? तो यहाँ पे मैं मेरा कॉन्वेक्स लेंस ड्रॉ करता हूँ. हो गया बेटा? ये बन गया इसका ओ. हाँ, टेढ़ा टेढ़ा आड़ा टेढ़ा बन गया थोड़ा, है ना बेटा? थोड़ा ऐसा बनाना पड़ेगा अभी. ठीक है, ये भी फिर भी है थोड़ा सा बन गया अभी. ठीक है, ये बन गया अभी. इसका ओ बन गया, इसको बोलेंगे ओ. तो यहाँ पे आएगा एफ वन, यहाँ पे आएगा सी वन, यहाँ पे आएगा एफ टू, यहाँ पे आएगा सी टू. वैसे ही हम यहाँ पे अपना कॉन्केव लेंस बनाते हैं, है ना बेटा? कॉन्केव लेंस बनाने के लिए ऐसे लिखता हूँ मैं और इसको ऐसे बना देता हूँ, थोड़ा सा छोटा बना. ओके, तो यहाँ पे मेरा बन गया ये कॉन्केव लेंस. तो यहाँ पे मैंने एफ वन दिखाया, यहाँ पे सी वन दिखाया, यहाँ पे मैंने एफ टू दिखाया, यहाँ पे मैंने सी टू दिखाया. हो गया? लेंस को आप ऐसे दिखा सकते हो क्योंकि वो बल्ज होता है ना. बल्ज मतलब ये हॉलो नहीं है ना, सॉलिड मटेरियल है, तो उसको दिखाने के लिए ऐसे भी आप दिखा सकते हो. नहीं दिखाया तो भी चलता है. थोड़ा अभी देख लो, अगर इफ द टू पैरेलल रेज आर इंसिडेंट ऑन द सरफेस ऑफ द लेंस, पैरेलल मीन्स पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, दे गेट कॉन्वर्ज्ड एट द फोकस. टू पैरेलल रेज इंसिडेंट ऑन लेंस, कौन सा लेंस? कॉन्वेक्स लेंस. क्या होते हैं? कॉन्वर्ज एट फोकस एफ टू, देयरफोर इट इज कॉन्वर्जिंग. देयरफोर उसको क्या बोलते हैं? कॉन्वर्जिंग बोलते हैं. वैसे ही यहां पे टू पैरेलल रेज इंसिडेंट ऑन द लेंस दे अपीयर टू कम फ्रॉम फोकस एफ वन, मीन्स दे गेट डाइवर्ज्ड. सो यहां पे क्या लिखेंगे बेटा? टू पैरेलल रेज इंसिडेंट ऑन कॉन्केव लेंस अपीयर टू कम फ्रॉम फोकस एफ वन, मीन्स दे गेट डाइवर्ज्ड. appear to come from focus F1, that is get diverged. Therefore, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं diverging lens. ये important है, ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा. Concave lens is always called as diverging lens, whereas convex lens is called as converging. So this is the scenario in which we can study both the convex and concave lens. So बेटा इसके बाद में after this we will try to study the rules of image formation for the concave and convex lens. Before that once again we will see the sign convention which we have already studied in the case of the mirror. तो पहले वो sign convention 2 मिनट में सीख लेते हैं, उसका revise करते हैं, बाद में after that we'll once again start with the study of rules for the image formation at the concave lens or convex lens. So first we'll go for the sign convention for
lenses. So we'll go for the sign convention. So I'll suggest you to note this down. Sorry, I have rubbed that. Okay, chalo. Video ko pause karo aur aap usko note down. So now we will go for sign convention. Okay, तो साइन कन्वेंशन में आपको क्या करना पड़ेगा? तो यहां पे मैं इसको सपोज लेंस बताता हूं. सपोज एनी लेंस, इट मे बी कॉन्वेक्स और कॉनकेव, इसका कुछ प्रॉब्लम नहीं. तो ऑब्जेक्ट विल बी ऑलवेज केप्ट एट left. Object will be always kept at left. This is important. तो अगर कौन सा भी ray, object ray की same direction में आ रहा है, हाँ, same direction में, the ray moving in same direction as object ray is taken as positive, while one which is moving in opposite direction, थोड़ा fast लेता हूँ मैं, which is moving in opposite direction will be taken as negative. दूसरा, ऑल द डिस्टेंसेस, ये आपको समझ गया? अगर मेरा ऑब्जेक्ट रे ऐसे जा रहा हो और मैं भी ऐसे जा रहा हूँ, ये पॉजिटिव आएगा. अगर मेरा ऑब्जेक्ट रे ऐसे जा रहा है लेकिन मैं ऐसे इस साइड में जा रहा हूँ, देन इट विल बी टेकन एज नेगेटिव. सो दैट वॉज द फर्स्ट थिंग. नाउ सेकेंड थिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, ऑल द डिस्टेंसेस आर measured from lens. All the distances are measured from lens. Okay, तो ये बन गया अपना एक बार. तो इसके बाद हम सीखेंगे क्या होता है. तो अगर मैं if I will go यहां से यहां गया मैं, तो ये डिस्टेंस ले लेंगे हम नेगेटिव. यहां से यहां गया, ये डिस्टेंस ले लेंगे पॉजिटिव. वैसे ही प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर गया मैं, तो वो ले लेंगे पॉजिटिव. एंड इफ आई एम गोइंग डाउन प्रिंसिपल एक्सिस, इट विल बी टेकन एज नेगेटिव. सो ऑल द डिस्टेंसेज विच आर मेजर्ड टू द लेफ्ट ऑफ द लेंस और कॉनकेव और कॉन्वेक्स लेंस आर टेकन एज नेगेटिव, वेर एज ऑल द डिस्टेंसेज टू द राइट ऑफ द कॉनकेव लेंस और कॉन्वेक्स लेंस आर टेकन एज पॉजिटिव. सेकेंड थिंग, ऑल द डिस्टेंसेज विच आर मेजर्ड from the principal axis to upward are taken as positive, while all the distances taken from the principal axis to downward are taken as negative. Are you getting my point? Okay, so isko note down karo beta. Okay, iske baad abhi hum sikhenge rules for image formation by convex lens. Rules for image formation by convex lens. So I'll write number one. Rules for image formation by convex lens. रूल एकदम सिंपल है, जैसे हमने मिरर को देखा था वैसे ही वो रूल बनते हैं. नंबर वन रूल, रूल नंबर वन क्या है? रूल नंबर वन पहले करके दिखाता हूं आपको. इफ द इंसिडेंट रे इज कमिंग पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, इफ
the incident ray is coming parallel to the principal axis. The refracted ray goes through the focus. So if the incident ray is coming parallel to the principal axis, the refracted ray goes through the focus. Okay, so kaise likhunga main? If the incident ray is parallel to the principal axis, उसको PA बोलता हूँ मैं, कॉमा द रिफ्रैक्टेड रे गोज थ्रू द फोकस. ये मेरा पहला रूल बन गया है ना. सेकंड रूल क्या होगा बेटा अपना? सेकंड रूल में इसको नोट डाउन करो बेटा. सेकंड में क्या बन जाएगा बेटा, दिखा तो आपको. सेकंड में ये बन जाएगा आपका, अगर इफ द इंसिडेंट रे इज कमिंग फ्रॉम द फोकस F1, हाँ फोकस यहां पे लिखेंगे F2, हाँ ये ध्यान में रखना पड़ेगा. इफ इज कमिंग फ्रॉम फोकस देन द रिफ्रैक्टेड रे विल गो पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस. तो इसको भी लिख लेते हैं बेटा. इसको क्या लिखेंगे? इफ द इंसिडेंट रे is coming from focus into bracket, इसको क्या बोलेंगे F1, यहां से comma the refracted ray goes parallel to the principal axis. Refracted ray will go parallel to the principal axis. Or रूल नंबर 3 यहां पे बीच में लिखते हैं, है ना. ये बन गया अपना रूल नंबर 1, रूल नंबर 2, रूल नंबर 3 को यहां पे नीचे बीच में लिखते हैं. और अभी बनेगा अपना रूल नंबर 3. रूल नंबर 3 में क्या है? रूल नंबर 3 में ऐसा है, इफ द इंसिडेंट रे is going through optical center, it goes undeviated, so that it does not suffer any refraction. समझ गए बेटा? ये अपना लेंस बन गया, यहाँ पे भी अपना लेंस बन गया. तो आपको उसको समझने के लिए अब इसको कैसे लिखेंगे बेटा? ऐसा लिखेंगे, इफ the incident ray goes through optical center, then it goes undeviated, that is doesn't suffer रिफ्रैक्शन. अगर वो ऑप्टिकल सेंटर में से जाए तो वो टिल्ट नहीं हो पाएगा, जितना इधर से जाएगा उतना फिर से वो टिल्ट हो जाएगा. इसके पीछे भी ज्योमेट्री है, वो ज्योमेट्री अभी आपको नहीं है, अभी वो है आपको 12th में जाओगे तब है. वहाँ पे आपको ये भी है, लेंस मेकर्स फार्मूला भी है, लेंस कैसे बनते हैं, बहुत सारी चीज़ें. अभी तक आपको ये 3 चीज़ें सीखनी है. तो मैंने हमने कैसे सीखा? If the incident ray is parallel to the principal axis, the refracted ray goes through the focus. If the incident ray is coming from the focus, it goes
parallel to the principal axis. If the incident ray is coming and incident on the optical center, means if it is going through the optical center, it will go undeviated. Okay, तो ये बन गया इमेज फॉर्मेशन बाय कॉन्वेक्स लेंस. तो अभी हम सीखेंगे इमेज फॉर्मेशन बाय कॉनकेव लेंस. अभी हम सीखेंगे इमेज फॉर्मेशन बाय कॉनकेव लेंस. तो यहाँ पे अभी हम क्या करेंगे, खाली ये बदलेंगे और यहाँ का लेंस का स्ट्रक्चर बदलेंगे. तो ज़्यादा आपको ओके. तो यहाँ पे ये बाद में करेंगे. ओके, पहले डायग्राम लिख के लेते हैं. ओके, पहले डायग्राम बनाते हैं. सपोज अभी कॉनकेव लेंस के ऊपर इंसिडेंट रे इंसिडेंट हो गया है. अभी मेरा कॉनकेव लेंस के ऊपर इंसिडेंट रे इंसिडेंट हुआ. अब वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा बेटा डाइवर्ज. तो वो कहाँ से आ रहा है वो हमें देखना पड़ेगा. So it appears to come from focus. So if the incident ray is parallel to the principal axis, the refracted ray goes no appear to come from the focus F1. Appears to come from the focus F1. ये बन गया मेरा rule 1. अभी इसको बोलते हैं concave. ये बन गया रूल नंबर वन. इफ द इंसिडेंट रे इज कमिंग पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, द रिफ्रैक्टेड रे अपीयर्स टू कम फ्रॉम फोकस. ये डाइवर्ज हो जाएगा. ये मेरा एक बन गया. तो ये दूसरा बनाते हैं. ठीक है बेटा, वन मिनट, लेट मी रब द बोर्ड. थोड़ा सा इंक का प्रॉब्लम. ठीक है, यहां पे क्या बन जाएगा. नाउ अभी हम देखते हैं, अगर इफ द इंसिडेंट रे इज कमिंग फ्रॉम फोकस, नो कमिंग फ्रॉम फोकस का नहीं ले लेंगे, तो उल्टा ले लेंगे. इसके लिए क्या करते हैं वो दिखाता हूं. इट्स वेरी इंटरेस्टिंग. तो यहां पे मैंने मेरा कॉनकेव लेंस निकाला, ठीक से निकालता हूं उसको. बेटा इसमें कुछ ज्यादा ये नहीं है, लेकिन अपना काम ठीक से करने का तरीका जो है वो आपको याद में रखना चाहिए. सपोज माय इंसिडेंट रे इज अपीयर टू गो टू द फोकस F2, देन इट विल गो पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस. सो यहाँ पे मैं F2 लिखता हूँ. और रूल कैसे बनाता हूँ, तो रूल बन जाएगा बेटा क्या, इफ द इंसिडेंट रे इज अपीयर टू गो टू appear to go to the focus, यहाँ पे F2 लिखेंगे, the refracted ray goes parallel to the principal axis. Refracted ray will go parallel to the principal axis. यहाँ पे कुछ change नहीं है, इसलिए मैंने उसको हटाया नहीं है. सब same है, जैसा आपने convex के लिए लिखा था, same will you may use for your concave lens. If the incident ray goes to the optical center, then it goes undeviated. It will not at all refract. So, uska kuch problem hi nahi hai. So, yahan par bhi. So, in this way, we have studied the rules of image formation, beta. So, the next lecture, we will come up with actual image formation by convex and concave lens. So, till now, you study this lecture nicely. Read it, means watch it twice, thrice of a time, try to make your notes also. And the next lecture, beta, we will start with the image formation, actual image formation by concave and convex lens, and then we will turn for solving the problems. Okay, so thank you for watching the lecture, and have a nice day. Stay home, stay safe, and stay tuned with physics. Thank you. Bye bye.